हेलो गाइस, मैंने नायका से ऑर्डर किया है लोटस हर्बल का प्रोडक्ट। चलिए अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कि ये कैसा आया है। लोटस हर्बल मसाज क्रीम, फेस पैक, क्लींजर, तीनों प्रोडक्ट अलग पैकेजिंग में आए हैं। बहुत ही ट्रैवल फ्रेंडली है गाइस। क्लींजर डेली यूज़ के लिए परफेक्ट लग रहा है मुझे, और मसाज क्रीम लाइट और नॉन स्टिकी दिख रही है। फेस पैक इन स्किन को इंस्टेंट रिफ्रेश करेगा। एक्साइटेड टू ट्राई देम सून।